बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक नई वीडियोज़ के साथ जो है वो आपके पास रिव्यू लेके आए हैं। HP Oman 15-EK0020CA सर्टिफाइड रिफर्बिश। पहले हमने ब्रांड न्यू लैपटॉप का रिव्यू किया है, अभी हम आपको सर्टिफाइड रिफर्बिश लैपटॉप का रिव्यू करके दे रहे हैं। i7 10 जनरेशन के साथ है। कोर i7 10 जनरेशन है। 2.6 गीगा बेस इसकी फ्रिक्वेंसी है, अप टू जो है ना वो 5 गीगा तक जाता है। टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी के साथ है। 6 कोर के साथ है। 16 GB रैम के साथ है। 512 SSD इसके अंदर है, और रैम और SSD दोनों अपग्रेडेबल हैं। और RTX जो है ना वो ग्राफिक कार्ड के साथ ये लाया हुआ है। RTX 2060 ग्राफिक कार्ड के साथ है। अच्छा लैपटॉप है, गेमिंग लैपटॉप है। पहले जो ओमन आ रहे थे उससे इसकी शेप जो है ना वो डिफरेंट है। 3 तरह से इसकी जो है ना वो शेप इसके अंदर उन्होंने डिफरेंस डाला है। इसका पावर बटन चेंज कर दिया गया है। इसका जो कीबोर्ड ये इसका बैक साइड है, ये फ्रंट पैनल है। जैसे ही आपने इसे ओपन किया, ये इसकी कीबोर्ड, ये प्रोसेसर, 15.6 इंच डायगोनल फुल HD IPS एंटी ग्लेयर माइक्रो HW LED बैकलाइट 300 नट्स के साथ जो है ना वो इसका डिस्प्ले है। 1920x1080p के साथ है। ये साइड व्यूज़ हैं। वेट इसका 2.36 kg जो है ना वो इसका वेट है। 6 सेल बैटरी के साथ है। HD 720 HDKM इसके अंदर यूज़ हुआ है। ये स्पीकर जो है ना वो इसके अब जो है ना वो फ्रंट पैनल के अंदर आ गए हैं। पहले बैक साइड पे स्पीकर्स थे। ये इसका माउस के साथ एक पैनल इन्होंने थोड़ा सा अपग्रेड कर दिया है। बॉडी के साथ थोड़ा सा उठा हुआ है इसके साथ। लाइसेंस विंडो के साथ है। ये इसके साइड व्यूज़ हैं। HDMI VGA 3.3 USB पोर्ट्स, RJ45 विंडो 10 के साथ है। और ये इसका पावर बटन ऊपर आ गया। और ये इसकी प्राइस जो है ना वो स्टार्ट हो जाती है 2,15,000 से लेके 2,30,000 के दरमियान है। जो बेजल लेस है, ये इसकी जो फ्रंट स्क्रीन है ये बेजल लेस है, बेजल कम है। स्क्रीन बैक साइड पे लोगो चेंज हो गया इसका। और जिस तरह नॉर्मल रेगुलर लैपटॉप आते हैं इसकी शेप उस तरह। ये पीछे फ़ैन इसके आ गए नीचे वेंटिलेशन के लिए, 2 फ़ैन नीचे पीछे जो वेंटिलेशन के लिए। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही कम्पैक्ट लैपटॉप है। थैंक यू फॉर वाचिंग द कंप्यूटरॉनिक्स। जज़ाकल्लाह।